सौराज ट्रैक्टर आके तेन कह रहा खिंचूंगा यार जोन दिया पीछे तेन कह रहा जान कौन से ट्रैक्टर बैठेगा जल्दी बता किसे बैठेगा ठीक है चले भाई तू बैठ उस पर टूर्नामेंट हो गया रेडी भाई तेन ट्रैक्टर था ये यार इन्होंने ट्रैक्टर में बिठाने का बिल्कुल ही मन नहीं करता तो जो भी ट्रैक्टर आ रहा है ना ओए ये चले थोड़ी सी ओए ओए तीसरा ला फुल रेस तीसरा ला दे फुल रेस तीसरा ला देखिए सीधा फुल फुल चलो ऊपर ओ भाई साहब टोचन किंग यार तेरी पार है तेरी अरे ओसम खतरनाक ना भाई यार पावर